أعوذ بالله من نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے غم سے نجات کیسے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے اندر طرح طرح کے جذبات رکھے. یہ انسان ہی ہے جس کے اندر خوشی کے احساسات بھی ہیں اور غم کے احساسات بھی. خوشی کب ہوتی ہے انسان کو؟ عموماً اس وقت جب کوئی کام اس کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے یا پھر اسے کوئی پسندیدہ چیز ملتی ہے. اور غم کب ہوتا ہے؟ جب کام انسان کی مرضی کے خلاف ہونے لگتے ہیں, اس کی خواہشات کی تکمیل نہیں ہوتی, اس کی مرضی پوری نہیں ہوتی, یا کوئی پسندیدہ چیز ہاتھ سے چلی جاتی ہے. ایسے میں انسان پھر کیا کرے؟ آج کی دنیا میں بہت سے لوگ مختلف طرح کی محرومیوں کا شکار ہو کر ڈپریشن میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ڈپریشن آج کی دنیا کا ایک بہت بڑا اور گھمبیر مسئلہ بنتا چلا جا رہا ہے. تو آئیے آج کچھ ایسی باتوں کے بارے میں سوچتے ہیں, کچھ ایسے نکات اپنے سامنے رکھتے ہیں جن پر عمل کر کے کافی حد تک غم سے نجات پایا جا سکتا ہے. سب سے پہلی چیز ایمان کی مضبوطی ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین اور توکل, اس کی قدرت پر بھروسہ کہ ہر چیز اس کے اختیار میں ہے. وہ کن کہہ کے سب کچھ کر سکتا ہے, نفع و نقصان سب اسی کی طرف سے ہوتا ہے. ایمان میں اضافہ کس طرح ہو, توکل کیسے بڑھے, اس کے لیے نفع مند علم کا حصول ضروری ہوتا ہے. انسان اچھی باتوں کو سیکھنے کی طرف متوجہ ہو, علم نافع انسان کا سینہ کھلا کر دیتا ہے, اس کے دل میں وسعت آنے لگتی. اچھی کتب کا مطالعہ انسان کو اچھی کمپنی فراہم کرتا ہے, انسان کی سوچ کو بدل دیتا ہے. اسی طرح ذکر کی کثرت اور خصوصی طور پر استغفار. حدیث پاک میں آتا ہے جو استغفار کو اپنے لیے لازم کر لے, من لزم الاستغفار, استغفار سے چمٹ جائے, کثرت سے استغفار پڑھے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر غم سے نجات کا راستہ بنا دیتے ہیں, ہر مشکل سے نکلنے کے لیے کوئی نہ کوئی راہ اسے عطا کر دیتے ہیں. اور ذکر کے بارے میں تو قرآن پاک میں آتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا, اللہ کی تسبیح. اس کے علاوہ ذکر کرتے کرتے اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کا رویہ انسان کے لیے باعث سکون ہوتا ہے, خوشی کا ذریعہ ہوتا ہے. انسانوں کے ساتھ, خواہ اپنے ہوں یا پرائے, رشتہ دار ہوں یا اجنبی, ان کے ساتھ احسان کرنا انسان کو خوشی بخشتا ہے. خصوصاً ایسے انسانوں کے ساتھ احسان جو آپ کے ساتھ نہ کرتے ہوں. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں, جو مجھے محروم کرے میں اسے عطا کروں. لہذا ان لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنا جو ہمارے لیے اچھے جذبات نہ رکھتے ہوں, کیونکہ بدلے کے طور پر احسان کرنا تو آسان ہوتا ہے,
लेकिन ऐसी हालत में एहसान करना जबकि हम पर ज्यादती की जा रही हो, करना तो मुश्किल होता है लेकिन उसके नतीजे में इंसान को एक बेपाया मसरत नसीब होती है, एक बहुत गहरी ठंडक का एहसास होता है। और ये काम वही कर सकता है जो जुर्रत रखता हो। लिहाजा दिल का सबात और नेकियों पर इस्तकरार ये भी बहुत ज़रूरी होता है। और बंदों के साथ नेकी उस वक्त हो सकती है जब इंसान का दिल बंदों के खिलाफ नफरत और हसद के जज्बात से खाली हो, क्योंकि जब तक इंसान इंतकाम की पॉलिसी पर अमल करता है, इंसान बदला लेने की सोचता रहता है, उस वक्त तक सुकून नहीं पा सकता, उसे खुशी नहीं मिल सकती। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि मुझे मेरे रब ने हुक्म दिया है कि अन आफुआ अम्मन ज़लमनी, मैं उसको माफ कर दूं जिसने मुझ पर जुल्म किया हो। तो जब तक इंसान दरगुजर ना करे, दूसरे को कसूर माफ ना कर दे, उस वक्त तक चैन नहीं पा सकता। क्योंकि इंतकाम की आग में जलने वाला सबसे पहले तो खुद को नुकसान देता है। इंतकाम तो मालूम नहीं ले सकता या नहीं ले सकता, लेकिन अपनी परेशानियों में इजाफा करता रहता है। इसी तरह डिप्रेशन से निजात के लिए यह भी ज़रूरी है कि हम अपनी ज़बान की हिफाजत करें। फजूल बातें, फजूल गुफ्तगू और लगवियात से परहेज़ करें। हर मामले में एतदाल से काम लें, मोहब्बत हो या नफ़रत हो। फिर इसी तरह ये फारिग रहने से बचें, क्योंकि जो शख्स फारिग होता है, जिसके पास कोई काम नहीं होता, जिसकी ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं होता, जो शख्स स्ट्रगल नहीं करता, हार्ड वर्क नहीं करता, मेहनत नहीं करता, वो शख्स कभी भी गम से निजात नहीं पा सकता। फिर इसी तरह ये बात भी ज़रूरी है कि इंसान आज में रहे। माजी में जो हो चुका सो हो चुका, वो तो हाथ से जा चुका, वो वापस नहीं आ सकता। पिछला लम्हा जो गुजर गया, आप उसको पलटा नहीं सकते। उसके लिए क्या है कि आप आज में रहना सीखें और कल की फिक्र नहीं करें, क्योंकि कल आपने देखा ही नहीं, कल तो अंधेरे पर्दे में है। ना माजी आपके हाथ में, ना मुस्तकबिल आपके हाथ में है, आपके हाथ में आज है। उस आज की कदरदानी करें, उस आज की फिक्र करें। इस वक्त अल्लाह ने जो वक्त दिया है, इस वक्त अल्लाह ताला ने जो कुव्वत, जो कुदरत हमें अता की है, उससे फ़ायदा उठाएं। हम देख सकते हैं, हम बोल सकते हैं, हम अपने बहुत से काम कर सकते हैं। हमारे पास इस वक्त ज़िंदगी जैसी नेमत है, जब ये नहीं रहेगी तो हम किसी काम के लायक नहीं रहेंगे। इसलिए जो आज है, जो इस वक्त हाथ में है, जो ये लम्हे हैं, इनसे फ़ायदा उठाएं, इनको इन्जॉय करें, इनमें अपनी सोच को मुस्बत बनाएं। फिर इसी तरह नेमतों के मामले में अपने से कमतर को देखें, दुखों के मामले में अपने से ऊपर वाले को देखें कि हमसे ज़्यादा मुश्किल में कौन है। तो इस तरह दिल में शुक्र के जज्बात पैदा होंगे। फिर इसी तरह एक और अहम बात यह है कि दूसरों से तवक्कुआत कम रखें, क्योंकि तमाम इंसान कमज़ोर हैं। हम बसा औकात कोई शख्स जो हमसे एक वक्त में अच्छा सलूक करता है, हम उससे बहुत बड़ी तवक्को रख के बैठ जाते हैं कि वह आइंदा भी हमारे साथ बहुत कुछ करेगा। दूसरे वक्त में वो उस काबिल नहीं होता, वो किसी मुश्किल या किसी मजबूरी में हो सकता है। फिर जब हमारी तवक्को उससे टूटती है, हम फिर मायूसी का शिकार होते हैं, परेशानी का शिकार होते हैं। तवक्कुल अल्लाह की ज़ात पर रखें, भरोसा उस पर करें, सब कुछ उसके हाथ में है, बंदों के हाथ में कुछ नहीं। जो कुछ बंदों के हाथ में उससे मायूस हो जाएं, क्योंकि बंदे तो खुद मोहताज हैं। सिर्फ एक अल्लाह ही की ज़ात है जो किसी की मोहताज नहीं। कुरान पाक में आता है, या अय्युहन्नास अंतुमुल फ़ुक़राउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल ग़नीउल हमीद।
اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ وہ بے نیاز ہے، تعریف والا ہے۔ اس لیے بندوں سے، خواہ قریبی دوست ہوں، رشتہ دار ہوں، وہ لوگ جو ہمارے ہمدرد ہوں، ان سب کو انسان سمجھیے۔ ان کی کمی کوتاہی پر، ان کے خلاف دل میں غم، غصہ اور رنج رکھ کے نہ بیٹھیے، اس سے آپ کو خود نقصان ہوگا۔ اسی طرح ایسی کمپنی، ایسی صحبت سے بچنے کی ضرورت ہے، ایسے لوگوں سے بچ کے رہنے کی ضرورت ہے جن کی سوچ منفی ہو، جو نیگیٹیوٹی کا شکار ہو، کیونکہ جس طرح کے ماحول میں آپ بیٹھیں گے اس کے اثرات لازماً آپ پر ہوں گے۔ مفید باتیں سوچیے، مثبت باتیں سوچیے، پر امید رہیے۔ اسی طرح بسا اوقات ہماری پریشانیاں اور غم اس وجہ سے بھی ہوتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں کاہلی، سستی وغیرہ کا شکار ہوتے ہیں۔ آج کی ذمہ داری آج نہیں پوری کریں گے، آج کا کام آج نہیں کریں گے، اس وقت کی نماز اس وقت نہیں پڑھیں گے، بعد کے لیے چھوڑ دیں گے، اچھا قضا پڑھ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے نماز جیسی چیز ہم کو دے کر وقت کا پابند بنایا ہے۔ وقت پر اپنا کام ختم کریں، اپنے فرائض کو وقت پر مکمل کریں۔ تو جو لوگ اپنے کاموں میں تاخیر نہیں کرتے، آج کا کام کل پہ نہیں ڈالتے، وہ بھی بہت سی پریشانیوں سے بچے رہتے ہیں۔ پھر اسی طرح بسا اوقات کام بہت ہوتے ہیں اور آپ کوشش کے باوجود سب کچھ وقت پہ نہیں کر سکتے، تو ایسی صورت میں اپنی ترجیحات مقرر کریں، پرائیورٹیز مقرر کریں کہ کون سا کام زیادہ اہم ہے، کون سا کام پہلے کر لینا چاہیے، کس کام میں تاخیر غیر مناسب ہے۔ تو اس سے بھی بہت سی پریشانیوں اور غموں سے نجات مل سکتی ہے۔ پھر اسی طرح وقتاً فوقتاً اپنے کو ملنے والی نعمتوں کا ذکر کرتے رہا کریں، اما بنعمت ربک فحدث۔ ہم عموماً اپنی مجلسوں میں لوگوں سے بات چیت کرتے ہوئے اپنی پریشانیوں اور غموں کے ہی تذکرے کرتے رہتے ہیں، جو نہیں ہے ہمارے پاس اسی کے بارے میں پریشان رہتے ہیں اور اسی پریشانی کا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں۔ اس کے برعکس اپنی سوچ کو مثبت بناتے ہوئے ان باتوں کا ذکر کیا کریں، ان چیزوں کا جو آپ کی زندگی میں ہیں، جو آپ کی اچیومنٹس ہیں، جو نعمتیں اللہ نے آپ کو دے رکھی ہیں۔ تو اس سے آپ کے اندر ایک شکر کے جذبات پیدا ہوں گے اور وہ غم بھول جائیں گے جو آپ کو کچھ چیزوں کے نہ ہونے کی وجہ سے لاحق ہے۔ پھر اسی طرح کثرت کے ساتھ اپنے لیے دعا کیا کریں، اور نہ صرف یہ کہ اپنے لیے بلکہ دوسرے لوگوں کے لیے، کیونکہ انسان جب دوسروں کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے اپنے لیے قبولیت ہوتی ہے۔ پھر لوگوں کا خوف دل سے نکال دیں۔ یاد رکھیں کوئی انسان نہ آپ کو نقصان دے سکتا ہے نہ فائدہ دے سکتا ہے، نفع اور نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں۔ بسا اوقات ہم صرف توہمات کا شکار ہوتے ہیں، بلا وجہ لوگوں کا خوف اپنے دل میں رکھتے ہیں، حالانکہ ہم ان کی سوچ میں بھی نہیں ہوتے، ہم ایک ایسی بات سوچ رہے ہوتے ہیں جو دوسروں کے خیال میں بھی نہیں ہوتی۔ تو جتنا آپ لوگوں کے بارے میں حسن ظن رکھیں گے، ان کے بارے میں، ان کے ظاہر پر معاملہ کرتے ہوئے ان کے ساتھ، ان کے بارے میں اچھی سوچ رکھیں گے، اتنا ہی زیادہ آپ غم سے نجات پائیں گے۔ کیونکہ ہمارے بعض خدشات، بعض خوف بالکل بے بنیاد ہوتے ہیں، ان کی کچھ بھی حقیقت نہیں ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گمان کو سب سے جھوٹی بات بتایا۔ قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو، فإن بعض الظن اسم، بعض گمان تو گناہ ہوتے ہیں۔ اس لیے محض گمان اور خیال کے اوپر اپنی زندگی کی عمارت قائم نہ کریں۔ پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ ہر چیز قضاء و قدر سے ہے، اللہ نے تقدیر مقرر کر رکھی۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطأک لم یکن لیصیبک، جو تمہیں پہنچا وہ ہو نہیں سکتا تھا کہ تم سے خطا جائے، تمہیں ہی پہنچنا تھا،
और जो तुमसे खता हो गया हो नहीं सकता था कि तुम्हें पहुंचे। तो बाज़ोकत हम सिर्फ गम किस लिए करते रहते हैं कि ओह काश ये ना होता और काश वो ना होता, काश मैं उस वक्त पहुंच जाता तो ये चीज़ मुझसे न जाती या मुझसे मिस ना होती या मेरे हाथ से न जाती। नहीं, वो मिलनी नहीं थी आपको, वो आपकी थी नहीं। तो तकदीर पर ईमान इंसान के बहुत से गमों को हल्का कर देती। फिर इसी तरह ऐसे लोगों से बचें या ऐसे लोगों के हाल से सबक सीखें, इबरत सीखें, जिनकी ज़िंदगी नाशुक्री में गुजरी और शिकवों में गुजरी और उन्होंने कुछ भी नहीं पाया। अगर आप दूसरे लोगों के हाल पर नज़र डालें तो दुनिया में आपको दो तरह के लोग नज़र आएंगे, एक वो जो शुक्रगुजार है और आप देखेंगे वही खुशहाल हैं, खुशी का राज असल में शुक्र के अंदर ही है, और दूसरी तरफ वो देखेंगे आप जो हर वक्त शिकवे करते हैं। ये दोनों किरदार आपके दाएं बाएं आगे पीछे कहीं ना कहीं आपको माशरे में नज़र आएंगे। कुछ लोग हर दम शिकवे करते नज़र आएंगे, फिर आप देखिए कि उनके पास क्या है, उन्होंने क्या कमाया शिकवे कर करके। और कुछ लोग हैं कि जिस हाल में भी वो अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते हैं। तो इन दोनों किरदारों पर नज़र डालकर इबरत हासिल करें, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी निगाह इबरत की निगाह हो, मैं हर एक के हाल से कुछ ना कुछ सीखूं। फिर यह कि किसी भी तंगी और तकलीफ के मौके पर यह ना भूलें कि इन्नमा लुसरी युसरा, फइन्नमा लुसरी युसरा, कि हर तंगी के साथ आसानी है, हर मुश्किल के साथ आसानी है। जहां कोई तकलीफ आई है जरूर उसके पीछे कोई अल्लाह की हिकमत, अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं है। अगर कहीं मुश्किल है तो उसी में से कोई ना कोई आसानी की राह भी निकलती होगी। हर जैसे कि एक रिवायत में आता है कि हर दा के साथ दवा भी है, यानी हर बीमारी का इलाज मौजूद है, हर मुश्किल का हल मौजूद है, लेकिन इन सब चीज़ों के लिए सब्र चाहिए। मसलन बीमारी आती है तो एकदम नहीं जा सकती, अब इलाज के बावजूद आपको इंतज़ार की ज़रूरत है। और फिर ये कि तन्हाई के कुछ लम्हात में अपने रब से बातें किया कीजिए, अपने सारे दुख अपने सारे शिकवे उस ज़ात को सुनाएं जो आपका राज फाश नहीं करेगी, उस अल्लाह के सामने अपने दुख और तकलीफ रखें कि जो हर आन आपकी मदद के लिए हाजिर है, ना वो सोता है ना उसको ऊंघ आती है, वो हर वक्त हर बेकरार की दुआ कबूल करने के लिए तैयार है, ज़रूरत इस बात की है कि उसको पुकारें। अल्लाह ताला हमें वो रास्ते सुझाए, वो तरीके सुझाए कि जिससे हम अपनी इस ज़िंदगी को ज़ाया करने की बजाय इससे बेहतरीन काम ले सकें। अगर इस सिलसिले में कोई सवाल है आपके जहन में तो आप कर सकते हैं। जब ख़ानदानी मामलों में कई दफ़ा इंसान सब्र करता है तो लोग इसको आपकी कमज़ोरी समझते हैं, तो उस वक़्त क्या सब्र करना इंसान के लिए सही होता है? बात यह है कि लोग जो भी समझें, क्योंकि लोग कुछ ना कुछ ओपिनियन तो आपके बारे में हर सूरत में रखेंगे, लेकिन आपको वो करना है जो आपके लिए फ़ायदा मंद हो। अपने अमल को लोगों के ताबे ना करें कि आप नेकी उस वक्त करेंगे जब लोग नेकी करने को अप्रिशिएट करेंगे। और ये भी याद रखें कि एक ही वक्त में एक ही काम को कुछ लोग अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं, और कुछ लोग उस पर तनकीद कर रहे होते हैं। अब आप किन लोगों की बात करेंगे, किन के ओपिनियन पे जाएंगे? तो हकीकत यह है कि अक्लमंद इंसान वही है जो अपने अमल को लोगों की मर्ज़ी का पाबंद ना बनाए, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ी का पाबंद बनाए, और जिस वक्त जो काम करना उनके नज़दीक बेहतर है वो बेखौफ व ख़तर होके कर जाए। अगर वक्ती तौर पर नतायज अच्छे नज़र ना भी आए तो एक वक्त आएगा कि वही लोग जो कहते हैं कि सब्र करना कमज़ोरी है, वो तस्लीम कर लेंगे कि आपने सब्र करके बहुत अक्लमंदी की, क्योंकि बेसब्री करके भी नतीजा तो कुछ नहीं निकलता।
बहुत से मामलात बेसब्री से और ख़राब हो जाते हैं। जी जो लोग डिप्रेशन में हैं उनको मसरूफियत में लाने के लिए क्या तदबीर की जाए, क्योंकि कुरान में सुकून है और फौरी तौर पर वो कुरान से भी नहीं जुड़ते। ये दुरुस्त है कि जो शख्स एक ख़ास परेशानी का शिकार है, ये ख़ास लाइफस्टाइल का आदि हो गया है, उसको एक दूसरे लाइफस्टाइल में लेके जाना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा करके सहूलत के मुताबिक उसके मिजाज को देखते हुए उसे आप मुख्तलिफ अच्छे काम सजेस्ट कर सकते हैं। कुछ लोगों को पढ़ना फ़ायदा देता है, कुछ लोगों को कुछ सोशल वर्क या कोई और बंदों की खिदमत खुशी देती है, तो आप इंसान को देखते हुए उसके साथ मामला कर सकते हैं कि वो किस चीज़ के लिए राज़ी हो सकता है। एक वक्त में सिर्फ एक ही ऑप्शन ना दें, कई एक ऑप्शंस दे सकते हैं उसको, लेकिन उसको तन्हा ना छोड़ें। ये गम से निजात हासिल करने के लिए इस्तग़फ़ार करने को क्यों कहा गया? इसलिए कि गम एक ऐसी कैफियत है जिसमें हकीकत में इंसान अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी नहीं होता, क्योंकि जब अगर हम अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी हो जाएं तो गम की कैफियत वक्ती तौर पर हो और फौरन ख़त्म भी हो जाए। तो इस्तग़फ़ार अल्लाह से माफ़ी मांगने का नाम है। तो जब इंसान इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला उसकी तरफ अपनी रहमत के साथ मुतवज्जे होता है, उसको फिर तौफीक देता है कि वो नेकी की तरफ मायल हो और उस चीज़ से बाहर निकल आए जिसको उसने अपनी ज़िंदगी पर अपने नेमतों पर तारी कर रखा है। क्योंकि गम मनाने वाला शख्स ऐसा ही है कि जैसे वो सारी नेमतों से दस्तबरदार हो गया है, सारी नेमतों से नाराज़ हो गया है जो अल्लाह ने उसको दे रखी हैं, और एक नेमत के जाने पर या एक मर्ज़ी पूरी ना होने पर वो खफा है अल्लाह से और बंदों से। तो इसलिए इस्तग़फ़ार ज़रूरी है। जी डॉक्टर साहब, आप तकदीर के बारे में क्या कहती हैं? कि बाज़ लोगों को ये कहते हुए सुना है कि जब तकदीर में ही लिखा है कि हमने क्या करना है, अल्लाह को सब मालूम है, तो फिर क्यों जो भी हम करेंगे वो तो अल्लाह को मालूम ही है। लेकिन अल्लाह ताला ही ने हुक्म दिया है कोशिश करने का। अल्लाह को मालूम है, सब कुछ मालूम है, लेकिन मालूम होने का मतलब ये नहीं कि हम अपनी एफर्ट और स्ट्रगल छोड़ दें। वो उसके हिस्से में है, हमारे हिस्से में हमारा काम है। जी मैडम, जैसे लोग जो हैं ज़्यादातर अभी भी लोग जो हैं, इल्म तो आ चुका है बहुत अल्लाह का शुक्र है, लेकिन लोग अभी भी लोगों पे और माल पे ज़्यादा डिपेंड करते हैं बजाय इसके कि अल्लाह पे तवक्कल करें। तो ऐसी कोई कुरान में और हदीस उसकी रोशनी में कोई हमें ऐसा कोई पहलू मुस्बित मिल जाए जिसे हम तवक्कल तो अल्लाह पे है लेकिन और मुस्बित और जमे हुए रहे हैं इसमें, जो हमारे लिए एक राह अमल रहे इसी पे। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो कोई अल्लाह पे भरोसा करेगा अल्लाह उसको काफ़ी हो जाएगा, और उसके लिए दुआ भी सिखाई गई है, हसबुनल्लाह व नेमल वकील, नेमल मौला व नेमल नसीर। लेकिन तवक्कुल का ये मतलब नहीं कि इंसान कोशिश ना करे। दुनिया की मोहब्बत एक फितरी चीज़ है, दुनिया के लिए कोशिश करना एक फितरी अमल है। तवक्कुल का मतलब ये है कि जितनी अपनी इस्तेआत में है कोशिश वो कर ले और उसके बाद फिर मुतमइन हो जाए, क्योंकि इंसान को मिलता वही है जो अल्लाह का इज़्ज़न होता है। इंसान कोशिश न छोड़े क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कोशिश करना है, और उसके साथ कोशिश के बाद फिर हिर्स न रखे, लालच न करे, जो मिला उस पर मुतमइन हो जाए। दुनियावी कामों के लिए तो हमें फौरन समटाइम के इजाज़त मिल जाती है, लेकिन दीन के काम के लिए समटाइम ऐसा होता है कि इजाज़त का ही मसला बन जाता है कि वहाँ जाना है, तो परमिशन का दिल भी इतना चाह रहा होता है लेकिन हम जा नहीं सक रहे होते, तो उस वक्त भी बहुत ही गम की हालत होती है। कोई बात नहीं, आप अपने घर में कोई ऐसा इंतज़ाम कर लीजिए कि जहाँ आप मिल के अपने आपस में रिश्तेदार या आप महल्ले वाले ये दोस्त अहबाब मिलके बैठ के एक दीनी मजलिस का इनेकाद करें या अल्लाह का ज़िक्र करें। ज़रूरी नहीं होता कि कहीं घर से बाहर जाकर ही इंसान किसी अच्छी कंपनी में बैठे। बहुत अच्छा है अगर इंसान के पास अपॉर्चुनिटी हो, अगर नहीं तो इंसान के पास बहुत से और ऑप्शंस हो सकते हैं।
तन्हाई में भी बैठकर आप अल्लाह का जिक्र करेंगे और अल्लाह से मदद मांगेंगे तो इंशाल्लाह बहुत सी मुश्किलात आसान होंगी। जैसे कुरान पाक में भी आता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्तईनू बिस्सब्र वस्सलात, ए लोगों जो ईमान लाए हो सब्र और नमाज के ज़रिए अल्लाह से मदद मांगो। तो अल्लाह बंदे को काफ़ी हो जाता है जब बंदा अपनी कोशिश के बाद उस पर भरोसा करता है। अल्लाह ताला हमें हर गम और हर तकलीफ़ से निजात दे। मैं अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस दुआ के साथ करूँगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मि वल हुज़्नि व अऊज़ु बिका मिनल अज़्ज़ि वल कसली व अऊज़ु बिका मिनल जुबनि वल बुख्लि व अऊज़ु बिका मिन ग़लबति दैनि व क़हरि रिजाल। इस दुआ में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गम और फिक्र और हुज़्न और हम से अल्लाह की पनाह तलब की है। तो हकीकत यह है कि वही है जो इन तमाम मुसीबतों से निजात देने वाला है। अल्लाह ताला हम सब को अपनी आफियत में रखे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد।